एक शरारती तोते ने ट्रेन की पटरी के बीच में एक जादुई जामुन का बीज दबा दिया। थोड़ी देर बाद तोता जल्दी से आया, मिट्टी को समतल किया और ढेर सारा मीठा पानी दिया। अब जामुन का पेड़ बड़ा होने लगा और उस पर काले रसीले जामुन लगने लगे। तोता मज़े से जामुन खा रहा था कि अचानक उसी पटरी पर एक तेज़ रफ्तार ट्रेन आ जाती है। तोता ट्रेन को अपने पंखों से रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ट्रेन जामुन के पेड़ से धड़ाम से टकरा जाती है और पेड़ टूटकर बिखर जाता है। लेकिन कुछ दिनों में उसी पेड़ की जड़ से जामुन का एक नया छोटा पौधा उग आता है।